أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بقلبي. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال عز وجل في قرآن المجيد والفرقان الحميد إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتصرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت وقال عز وجل قل هو الله أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وقال عز وجل قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قال النبي صلى الله عليه وسلم إن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الحديث حديث محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أحب سنتي فقد أحبني من أحبني كان معي في الجنة أو كما قال عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم تمام حمد و ثنا کا مستحق اللہ اکیلا ہے جس نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا کیا اللہ وہ ذات ہے جو آسمان اور دنیا میں جتنے بھی ہیں سب کو پیدا کرنے والا جو زندہ ہے ان کو روزی رزق دینے والا ان کے معاملے سدھارنے والا تمام کو فنا کرنے والا پھر حشر کے میدان میں انس اور جن سے اللہ کی دیوی نعمتوں کے اوپر سوال کرنے والا اور اس کے خاص بندوں کو اس کے پرہیزگار بندوں کو اللہ سبحانہ و تعالی آخرت میں اس کی بنائی ہوئی جنت میں داخل کرتا ہے اور جن سے وہ ناراض ہوتا ہے ان سب کو جہنم کے پالے کرتا ہے ایسے رب العالمین کے لیے تمام تعریفوں اور حمد ثنا ہو بے شمار درود و سلام و خاتم نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا برادران اسلام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ فیس بک پہ لائیو دیکھنے والے میرے بھائیوں بزرگوں اور میرے ماؤں زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو جو ہے آپ دوسروں تک شیئر کیجئے گا تاکہ دوسرے بھی جو ہے اس بیان سے فائدہ اٹھائیں اور اس کے اندر جو باتیں کہی جانے والی ہیں انشاءاللہ تعالی جو کہ اسلام سے جڑی ہوئی چیزیں ہیں قیامت سے پہلے آنے والے آثار کے تعلق سے بات ہیں انشاءاللہ تعالی وہ تمام لوگوں کو معلوم ہوتا انشاءاللہ ابھی جو ہے آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے گا بزرگان ملت اور برادران اسلام پردانشن خواتین اللہ کا بے انتہا فضل کرم ہوا کہ اللہ نے ہمیں اس رمضان کے مہینے کو نصیب فرمایا باحیات سے رکھا اور تیسری تاک رات نصیب فرمائی اور اللہ سے دعا کریں گے ہم کہ اللہ تعالی ہمیں اللہ کی بھرپور عبادت کر کے اس سے اس کی رضا حاصل کر کے اس کے بنائے ہوئے جنت میں داخلہ لینے اس طرح کی توفیق اللہ تعالی ہم سب کو عطا فرمائے آمین یا رب العالمین جیسے کہ آج کے تیسری رات کا عنوان جو اعلان کیا گیا تھا مہدی عیسیٰ ابن مریم قیامت کی بڑی نشانیاں یا کتنا سچ یا کتنا جھوٹ اس کے تعلق سے بات انشاءاللہ تعالی آج رکھنے والا ہوں میں اللہ سے دعا کروں گا کہ اللہ تعالی میرے زبان کے گرہوں کو کھول دیں اور جو کچھ بھی میں نے قرآن اور حدیث کی روشنی میں سیکھی ہیں آپ تمام لوگوں تک اس بات کو پہنچاؤں سب سے پہلے دیکھیں گے اللہ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نہ صرف امت کو ایک ترتیب طریقہ سکھا کے گئے بلکہ قیامت سے پہلے آنے والے نشانیاں بھی اس انداز میں تفصیلات کے ساتھ بیان کرے جس کے ذریعے سے اس وقت جو شخص زندہ رہتا ہے اس کو یہ علم ہو جائے کہ جلد سے جلد وہ توبہ استغفار کر لے اس سے پہلے کہ توبہ کا دروازہ بند ہو جائے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سمٹم جو سائنس بیفور دا آور از اسٹیبلشڈ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کو آنے سے پہلے اس کی نشانیاں کو جو ہے بیان کرتے ہیں
जैसे कि हम किसी काम को शुरू करने से पहले बी रेडी इस तरह से जो है गेट इट फास्ट जो हम लोग अक्सर कहा करते थे, अब जल्द करो वक्त करीब है, जल्द करो वक्त करीब है। तो ये आसार क़यामत को बताने का मकसद भी जो है आपको क़यामत से वाबस्ता कराना, आपकी आखिरत की ज़िंदगी से वाबस्ता कराना, और जो लोग तौबा नहीं करें उन लोगों को उनको इसका इल्म दिलाना कि वो जल्द से जल्द तौबा कर लें इससे पहले कि तौबा का दरवाज़ा बंद ना हो जाए। ये मकसद रहा। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं और क़यामत बिल्कुल इस तरह से होंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दोनों उंगलियों को अपने सीधे हाथ के शहादत की उंगली और बीच वाली उंगली को जो है करीब में रख के इस तरह से बताते हैं, कहते हैं कि मैं और क़यामत इस तरह से आएंगे। सही अल बुखारी जिल्द नंबर 3 हदीस नंबर 2222 में हदीस दर्ज है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मैं क़यामत से सबकत हासिल कर लिया, मतलब छोटी उंगली को बताते हैं ये मैं हूँ और यह क़यामत है, मतलब अभी मेरे बाद क़यामत ही आने वाली है, मैं उससे पहले सबकत कर गया। इस तरह से बताने का ये हदीस हमें इलम दिलाती है कि हमें जल्द से जल्द आखिरत की ज़िंदगी का फिक्र करना चाहिए और आखिरत की ज़िंदगी के बारे में उसके लिए कुछ तैयारियां हमें इस दुनिया ही के अंदर कर लेना चाहिए। और रमज़ान से बेहतर कोई महीना नहीं है जिसके अंदर हम अपने आमाल को अच्छी तरह से सुधारें। आइए आज इसी सिलसिले में चंद बातें क़यामत के आसार के ताल्लुक से बात सुनते जाएंगे। मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम इन दोनों के वाक़यात जो कि एक दूसरे से जुड़े हुए हैं इस बात को हम तफसीलात से देखते चलें। जब आप पढ़ेंगे जामिया तिर्मिज़ी की जिल्द नंबर 4 की हदीस नंबर 2230 से 2236 तक जब आप पढ़ेंगे, यहाँ पे मेहदी रजी अल्लाह ताला अन्हु के ताल्लुक से बयान किया गया है हदीसों में, और इमाम अबू दाऊद रहमतुल्लाह अलैह तो हूबहू एक चैप्टर बांधते हैं, एक बाब बांधते हैं अपने हदीस की किताब में सुनन अबी दाऊद जिल्द नंबर 5 की हदीस नंबर 4279 से 4288 तक जब आप पढ़ेंगे तो यहाँ पे हजरत मेहदी अलैहिस्सलाम के अहादीस को जो है मुकम्मल बताए जाते हैं। और उसी तरह से दीगर अहादीस की किताबें जैसे कि आप सिलसिला अहादीस सही की जिल्द नंबर 6 हदीस नंबर 3632 से 3642 तक जब आप पढ़ेंगे तो यही हदीसें हैं। और जब आप पढ़ेंगे मिश्कातुल मसाबी की जिल्द नंबर 5 की हदीस नंबर 5232 से 5242 तक यही हदीसों को बयान किया गया है। और उसी तरह से सुनन इब्ने माजा की जिल्द नंबर 5 हदीस नंबर 4079 से 4087 तक जो है यही हदीसों को बयान किया गया है। मैं आपको इतने हवाले इसलिए दे रहा हूं ताकि मैं जो बात सीखा हूं आप लोगों तक इसी को पहुंचाने वाला हूं, ये हवाले जिसके जरिए से मैंने इन हदीसों को लिए हैं। और इमाम इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह की लिखी गई अन्निहाया वल बिदाया किताब जो तारीख इस्लाम को बताती है उससे भी जो है मैंने चंद हवाले पकड़े हैं ताकि हम आपको अच्छी तरह से इस बात को समझा सकूं। तो इन तमाम हदीसों के अंदर और तारीख की मोतबर किताबों के अंदर मोतबर उलमाए दीन के अंदर इस बात को रखा गया है कि क़यामत हक है और हक उस क़यामत आने से पहले अल्लाह के नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कई सारे वजूहात को जो है पेश करते हैं, कई सारे साइंस को बताते हैं, कई सारे आयतों को बताते हैं ताकि जिसके जरिए से उस वक्त जो लोग जिंदा होंगे वो जल्द से जल्द उस क़यामत की तैयारी कर ले, ये असल में मकसद था। तो उलेमाए दीन तमाम उम्मत मुस्लिमा का, देखिए कुरान और हदीस दोनों को मिला के चलेंगे तो हमारा इस्लाम इस्लाम है, अगर चाहे हम सिर्फ कुरान को लेंगे हदीसों को तर्क करेंगे तो देख याद रखिएगा कि वो इस्लाम मेरे और आपके नजदीक शायद ही इस्लाम हो लेकिन रब्बुल आलमीन के नजदीक वो इस्लाम कतई ही नहीं पाया जाएगा, क्योंकि तमाम उम्मत मुस्लिमा में मोतबर उलेमा चाहे जितने भी जो से भी मसलक के हो, जैसे अहले हदीस हो, जमात इस्लामी हो, तबलीगी हो, बरेलवी हजरत हो, देवबंदी हो, जितने भी हो, तमाम लोगों का तमाम उम्मत का ये इत्तेहाद है कि हम क़यामत के पहले आने वाले हजरत मेहदी अलैहिस्सलाम और ईसा इबन मरियम के नुजूल के ताल्लुक से हम यकीन और ईमान रखते हैं और यही हमारा ईमान है। अगरचे चंद लोग कहते हैं कि सिर्फ हम कुरान को फॉलो करेंगे हदीस को लेने की जरूरत नहीं है, बुखारी रहमतुल्लाह अलैह और इमाम दाऊद रहमतुल्लाह अलैह वगैरह वगैरह ने जितने भी अपने काम करे हैं इसके ऊपर हमारे
हमारे जहन को भगाने की जरूरत नहीं, सिर्फ हमें कुरान काफी है। अगरचे कोई यह समझता है तो वो खिलाफ रसूल जा रहा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जामे तिर्मिजी की हदीस है, अबू दाऊद की हदीस है, जामे तिर्मिजी की हदीस है 3747 और उसी तरह से अबू दाऊद की हदीस है, कहते हैं अलैकुम बिसुन्नति व सुन्नत खुल्फाए राशिदीन, हमें सुन्नत मेरी भी पकड़ो, मेरे तरीके को भी ले और मेरे खुल्फाए राशिद की तरफ को भी ले। मतलब यह हुआ कि सिर्फ कुरान के हद तक अगर हम रह जाएंगे तो पूरा इलम हमें नहीं मिलता, तो हमें कुरान के साथ साथ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बयान करदा कई सारे हदीसों का मजमू के ऊपर भी ईमान रखेंगे तो इंशाअल्लाह ताला हम सही इस्लाम पे रहेंगे। वरना तो हमारा इस्लाम सिर्फ हमारे नजदीक इस्लाम है लेकिन रब के नजदीक वो पसंदीदा अमल नहीं है। तो मैं इतना तफसीलात आपको इसलिए दे रहा हूं कि आज हमारे माहौल में चंद ऐसे लोग हैं जो लोगों को बहकाते हैं कि सिर्फ हम कुरान के में जाएंगे, हदीसों को लेने की जरूरत नहीं है, हदीस तो बने बनाए हुए है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाने के बाद इसको 200 साल पहले बाद लिखा गया है वगैरह वगैरह, ये लोगों को लुभाते हैं ताकि वो दिल से हटाने की कोशिश करते हैं। मेरे भाइयों गौर कीजिएगा, जब तक हम अल्लाह और अल्लाह के नबी मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाबे किराम ताबईन तबे ताबईन कायरन कुरूनी का जमाना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरह से बता के गए, उस जमाने के अंदर तक मगर चाहे अपने दीन को नहीं तलाश करेंगे वाकई वो दीन हमारा इस्लाम ना रहोगा और हम बेकार में खसारे में आ जाएंगे। तो मैं मेरे भाइयों से मेरे बुजुर्गाने दीन से मैं ही कहना चाहूंगा कि कुरान और हदीस और सही हदीस मुकम्मल तौर पर पकड़ेंगे तो इंशाअल्लाह ताला हम सब इस्लाम के अंदर है। वी वुड बी इन द मेन स्ट्रीम ऑफ इस्लाम इफ वी होल्ड द रोप ऑफ अल्लाह। रोप ऑफ अल्लाह वुड बी द अल कुरान, द होली स्क्रिप्चर एंड एज वेल एज द ट्रेडिशंस, द रिकमेंडेशंस ऑफ द प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अंटिल वी होल्ड बोथ दीज बुक्स वी विल बी डिविएट। सो इफ वी होल्ड इट वी बी इन द राइट पाथ, वी डिनाय इट वी आर mischievous persons. So be hold your attention. Inshallah ta'ala apne zehen ko laga ke rakhiyega. Quran aur hadith dono ko hame mazbooti ke sath pakadna hai. To aaiye hadithon ke andar ye baat likhi gayi hai ke Hazrat Mehdi alaihi salatu wasalam aayenge. Khususan jab aap padhenge Jami Tirmizi jild number 4 ke hadith number 2231 mein Nabi Kareem sallallahu alaihi wasallam farmate hain, qiyamah se pehle mere ahle bait mein se, mere khandan mein se, mere Fatima ke nasl mein se jo hai मेहदी होगा। मेहदी का लफ्ज लिया जाता है ऐसा शख्स जिसकी हिदायत अल्लाह ने की हो। मेहदी का मतलब आता है अल्लाह ने जिसकी हिदायत दे दी हो उसको बोलते हैं मेहदी। असल में इनका नाम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से हमें जब देखेंगे, सुनन अबी दाऊद की हदीस नंबर 4281-82 में जब आप पढ़ेंगे तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कयामत उस वक्त तक बर्पा ना होगी जब तक के मेरे खानदान से, मेरे अहले बैत से, मुझ में से कोई एक मुसलमानों का खलीफा ना आया, उस वक्त तक कयामत कायम नहीं होगी। और वो मेरे नाम के मिसाल पे होगा और उसके वालिद का नाम मेरे वालिद के नाम के जैसा होगा। मतलब ये मेहदी असल में उनका नाम नहीं होगा, उनका नाम होगा मोहम्मद बिन अब्दुल्ला या फिर अहमद बिन अब्दुल्ला, क्योंकि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोनों अलग अलग नामे बताए जाते हैं। जब आप पढ़ेंगे सूरह मोहम्मद सूरह नंबर 47 के अंदर अल्लाह ताला मोहम्मद का नाम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्तेमाल करते हैं और उसी तरह से सूरतुल हिजाब में भी जो है अल्लाह के नाम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम को मोहम्मद बताते हैं। माकाना मोहम्मदुन अबा अहदिम मिन रिजालुकुम, नबी अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह हिजाब सूरह नंबर 33 आयत नंबर 40 में माकाना मोहम्मदिन, मोहम्मद आप में से किसी के बाप नहीं है और यह खयाम खातमुन नबी है, तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लिया गया है। और सूरह अस-सफ सूरह नंबर 61 की आयत नंबर 7-9 तक जब आप पढ़ेंगे तो वहां पे लिखा गया है कि अहमद भी जो है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दूसरा नाम है। तो मेहदी जब आएंगे मतलब ये कि वो शख्स जो आएंगे जो अहले बैत में से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान में से होंगे उनका नाम होगा मोहम्मद बिन अब्दुल्ला या अहमद बिन अब्दुल्ला। और मुफस्सिरीन इकराम अपनी तारीख की किताबों में इस बात के ताल्लुक से लिखते हैं फतहुल बारी के अंदर और इसी तरह से इमाम सुयूती रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं, इमाम इब्ने खुल्दून रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं, इमाम इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं अपने किताबों में कि उनका नाम मोहम्मद बिन अब्दुल्ला होगा, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम भी मोहम्मद था, उनके वालिद का नाम अब्दुल्ला था। इसी तरह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद फरमाते हैं वो शख्स का नाम भी यानी मेरे अहले बैत में से जो आएगा आखिरी खलीफा उसका भी नाम मेरे नाम के मिसाल पे होगा, मेरे नाम जैसा होगा, उसके भी वालिद का नाम मेरे नाम। मतलब ये कि
हो सके तो वो मोहम्मद बिन अब्दुल्ला होंगे या अहमद बिन अब्दुल्ला, ये दोनों में से कोई एक नाम उनका होगा। फिर अल्लाह ताला उनको एक रात में इल्हाम करेगा, उनको हिदायत देगा, फिर वो उनका लकब मेहदी कहा जाएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस को हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि मेरे नस्ल में से हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु को देखकर मेरे नस्ल में से ये मेरा बेटा सदर होगा और इसकी नस्ल में से जो है मेहदी आने वाला है, बोल के अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस को हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं। जमा और तदबीर पूरे अहादीस को तारीखी किताबों को हम रखेंगे तो इंशाल्लाह अब मैं आपको छोटी सी एक स्टोरी की मिसाल में इसको समझाने की कोशिश करूंगा। ख़यामत से पहले अभी ईसा इब्ने मरियम नुज़ूल नहीं हुए थे, उस वक्त इतना फितना बरपा होगा, खून रेजी, बे इंसाफी, ला अदली लोगों के अंदर आम हुआ होगा। उस वक्त लोग खलीफा की मुखालिफत में खड़े हो जाएंगे। उस वक्त अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मेरा बेटा उस वक्त मेरे नस्ल में से आएगा और वो खलीफा बनेगा। हुआ है कि मदीना से एक शख्स मक्का को आते हैं, गौर से सुनिएगा, मदीना से मक्का को आते हैं और लोग इनको ढूंढते हैं मक्का में। हदीस के अंदर रूबरू हो ऐसे ही है, एक शख्स मदीना से भाग कर मक्का आएगा, मतलब ये मोहम्मद बिन अब्दुल्ला या फिर अहमद बिन अब्दुल्ला के नाम से कोई आएंगे, फिर वो शख्स जो है लोग उसको पहचान लेंगे। इनके सिफात के ताल्लुक से भी बताते हैं, ये ऊंची पेशानी वाले होंगे और छलेरी नाक वाले होंगे, यानी हसीन और खूबसूरत होंगे, पेशानी उनकी रोशनदार और ऊंची पेशानी होगी। बल्कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस को इमाम अबू दाऊद रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं 4282 में और 4284 में लिखते हैं। यह हदीस अबू दाऊद में ज़ईफ लिखी गई है, लेकिन शरायत इमाम मुस्लिम के हिसाब से जो है इस हदीस को सही करार दिया गया है बाद में आने वाले मुहद्दिसों के नज़दीक, मिसाल के तौर पर शेख अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक जो है इसको शरत मुस्लिम के लिहाज से जो है इस हदीस को सही करार दिया गया है। तो अंदाज़ा लगाइए आप इस हदीस के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके नस्ल में आने वाले हजरत मेहदी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ताल्लुक से फरमाते हैं वो ऊंची पेशानी का होगा, नाक अच्छी चौड़ी नाक रहेंगी उनकी और खूबसूरत बेमतहा हसीन होंगे। फिर ये मक्का के अंदर आके रहेंगे, लोग मक्का से इनको ढूंढ के बाहर निकालेंगे। अल्लाह आलम उस टाइम पे लोगों को अल्लाह ताला वहम करेगा, वो इल्हाम करेगा कि वो लोग उनको ढूंढ के बाहर निकालेंगे। फिर ये जो शख्स मोहम्मद बिन अब्दुल्ला या फिर अहमद बिन अब्दुल्ला जो है मक्का के बैतुल्ला के करीब जाएंगे तो हजरे अस्वद और मकाम इब्राहिम के दरमियान में लोग इनके हाथों पर बैत करेंगे, फिर इनको खलीफा बनाया जाएगा। और इनके ताल्लुक से और बात आती है, ये कौन सी नस्ल से होंगे, एक किताब लिखा जाता है इनके हकीकी वाकयात के ताल्लुक से, तो उसमें बताया जाता है इमाम मेहदी रजी अल्लाह तआला अन्हु जो है हजरत हसैन इन दोनों के नस्लें जब आगे चलते गई, देखिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके बेटी हजरत फातिमा, उनके खुसूसन दो बेटों के नाम यहाँ पे लिया गया है हसन हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हुमा। हजरत हसन की नस्ल में से अब्दुल्ला आएंगे, हजरत हुसैन की नस्ल में से आमिना आएंगे। इन दोनों का फिर मिलाप क़यामत से पहले होगा, उनका लड़का होगा ये मोहम्मद बिन अब्दुल्ला या फिर अहमद बिन अब्दुल्ला। फिर अल्लाह ताला इनको एक रात में इल्हाम करेगा तो वो उनको हिदायत मिलेगी, फिर इनको मेहदी कहा जाएगा, लोग इनके हाथों पे बैत करेंगे, फिर वो मक्का की सदारत संभालेंगे, मक्का के सदर और खलीफा जाने जाएंगे। लोग लिखते हैं सिर्फ कुरैश वाले लोग या फिर अरब वाले लोग ही इनको सदर मानेंगे, मुस्लिमों का इमाम मानेंगे, ऐसा नहीं, बल्कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खिलाफत के ताल्लुक से बयान फरमाते हैं और क़यामत से पहले इसके आसार को बताते हैं। इसका मतलब ये कि तमाम दुनिया के उम्मते मुस्लिमा हजरत मेहदी अलैहिस्सलाम को हजरत मेहदी रजी अल्लाह तआला अन्हु को जो है अपना खलीफा तस्लीम कर लेगी। और जब इनको खलीफा मुकर्रर करने का इल्म जो है आम हो जाएगा तो शाम से एक बादशाह जो है उसकी लश्कर को भेजेगा और वो उसकी लश्कर जब मदीना और मक्का के दरमियान में आती तो एक वक्त में जो है जमीन में धस जाती, मतलब है कि वो चढ़ावा करने के लिए मक्का पे वार करने के लिए आएगा तो मेहदी अलैहिस्सलाम उसको लड़ने के लिए आगे बढ़ेंगे तो वहां पे जो है वो धसा दी जाएंगी।
ये वाकया फिर आम होता है, लोग मेहंदी के मुकाबले में जो है जिसकी बैत की गई उसके मुकाबले में लोग जो है बैत कर रहे हैं, और उस वक्त तो कोई आके उनको मारने के लिए गया और अल्लाह ताला जो है उसकी कौम को उसकी फौज को जो है जमीन में धंसा दिया गया। जब ये बात आम होता है लोग जोफ दर जोफ मक्का पहुंचते हैं और हजरत मेहदी रजी अल्लाह ताला अन्हु के हाथ पे बैत कर लेते हैं और उनको खलीफा तस्लीम करते हैं। फिर अल्लाह ताला हजरत मेहदी के जमाने में दौर खिलाफत में जो है इतना बारिश बरसाएगा कि हर रेगिस्तान की मिट्टी भी जो है उग पड़ेगी, दुनिया की पूरे खेत अच्छे खासे उगेंगे, सबके यहाँ पे माल ही माल होगा और इतना माल और दौलत होगा कि कोई देने वाला भी ना होगा, दिए तो कोई लेने वाला भी ना होगा, ऐसे हालात उस वक्त मौजूद होंगे। तो ऐसे हालत में हजरत कोई शख्स आएगा और पूछेगा ऐ मेहदी मुझे दो, तो मेहदी अलैहिस्सलाम कहते हैं तुम्हारी झोली को उठाओ और जितना माल उसमें से तुम भर ले सकते हो तो भर लो, मतलब ये कि उतना माल उसकी झोली में भर दिया जाएगा, वो उठा भी नहीं सकेगा। मैं आपको ये इसलिए कहता हूं, हदीस को इस तरह से समझिए कि उस वक्त कितना सारा लोगों के पास माल और दौलत होगा, खुशहाली ही खुशहाली होगी। और इस वक्त जबकि दज्जाल का उरूज होगा, अब देखिए हजरत मेहदी अलैहिस्सलाम के जमाने में ही आखिरी इनका जमाने में जो है दज्जाल का उरूज होगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मेहदी का जमाना कितना होगा, एक हदीस में आता है 5 साल, दूसरी हदीस में 7 साल, तीसरी में 9 साल, इस तरह से बताया जाता है। हालांकि जब आप पढ़ेंगे मुस्नद अहमद जिल्द नंबर 12 की हदीस नंबर 13019 से 13022 तक 13023 तक जब आप पढ़ेंगे तो वहां पे लिखा गया है कि इनका जो है 7 साल तक का खिलाफत रहेंगी और आखिरी जमाने में जो है हजरत ईसा इब्ने मरियम इन्हीं के खिलाफत के दौरान में नाजिल होंगे, मतलब उतरेंगे वो जमीन पर, उस वक्त जबकि दज्जाल का फितना आम होता चला जाएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और फरमाते हैं अगरचे हजरत सौबान मौलाए रसूल मतलब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आजाद करदा गुलाम हजरत सौबान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की हदीस को शेख अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं 3634 से 3636 तक जब आप पढ़ेंगे तो लिखते हैं सिलसिला अहदीस सही में कि अगरचे कोई खुरासान से जो है कोई झंडा आपको सिया रंग का ब्लैक कलर का झंडा अगरचे नजर आ जाए तो तुम लोग उसके हाथ पे बैत कर लो, यानी हजरत मेहदी जब उरूज होंगे उस वक्त लोगों को कहा जा रहा है कि तुम उनकी बैत कर लो, इसीलिए तो कई सारे लोग उस वक्त बैत करते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यही फरमाते हैं बैत करने के ताल्लुक से। तो बुजुर्गों और मेरे भाइयों इस बात को गौर कीजिएगा, मेहदी अलैहिस्सलाम का आना खयामत की निशानियों में से बड़ी निशानी है और जब इनकी दौरे खिलाफत में खुशहाली ही खुशहाली होंगे, अमन और इंसाफ हर जगह पे होंगे, ऐसा नहीं कि ये कुछ भी जंग वगैरह नहीं करेंगे बल्कि जंग करेंगे। इनके ऊपर जो कि एक लश्कर के बारे में अभी आपको बताया था मैं, एक लश्कर आएगा और मक्का के बाहर के इलाके में इसको धसा दिया जाएगा, मक्का ही के अंदर से बनो कल्ब के ननियाल में से, बनो कल्ब एक खुरेश का कबीला था, उसके ननियाल में से एक लश्कर जो है फिर से हजरत मेहदी रजी अल्लाह तआला अन्हु के खिलाफ में बगावत करती हैं और उनसे लड़ने के लिए जाती हैं, लेकिन अल्लाह ताला हजरत मेहदी रजी अल्लाह तआला अन्हु की लश्कर को जो है उन पे गालिब कर देता है और आखिरकार वो भी जो है इस्लाम के सही मालूमात को हासिल कर लेते हैं और हजरत मेहदी रजी अल्लाह तआला अन्हु के हाथों पे बैत कर लेते हैं। उस वक्त से कोई जंग और क़ताल व गारतगिरी नहीं होंगी और खुशहाली ही खुशहाली होगी, ऐसी हालत में जब दज्जाल का नुज़ूल होगा, दज्जाल जब खुरूज होगा, दज्जाल जब बाहर आएगा तो उस दज्जाल के फितने में जो है लोग बरपा होंगे। जैसे कि मैं इससे पहले की एक लेक्चर में दज्जाल मसीह दज्जाल के ताल्लुक से बताया हूँ तो उसी तरह से वो दज्जाल उरूज होगा। अब देखिए मेहदी अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से या मेहदी रजी अल्लाह तआला अन्हु के ताल्लुक से हम भी अनकरीब तकरीबन जो है 19वीं सदी में और जो है 20वीं सदी में हम चंद लोगों के नामे देख के रहते और आज भी मुसलमानों की गृह बन को जो है वो लोग अभी भी हमारे इर्द गिर्द मौजूद हैं। बहुत सारे लोग फरमाते हैं मैं मेहदी हूं। एक शख्स आया था उसका नाम मैं नहीं लेना चाहूंगा लेकिन आप उसको अंदाजा कीजिएगा
क्योंकि वो कहने लगा 19वीं सदी में जब हिंदुस्तान पाकिस्तान ब्रिटिशर से लड़ रहा था, ऐसे हालत में ब्रिटिश वालों से बनाया गया एक शख्स उठा था और कहा था अपने आप को, मैं ही मेहदी हूं, मैं ही ईसा इब्ने मरियम। और उनके ताल्लुक से बात बताई जाती है कि वो जो है ईसा अलैहिस्सलाम आके चले गए, मतलब वही शख्स थे, ईसा थे, मेहदी थे, आके चले गए कश्मीर, जम्मू कश्मीर में जो है इनको दफनाया भी गया वगैरह वगैरह लोग बहकावे में आके कहते हैं। हालांकि ये उनकी शरारत थी। नबी होने के लिए आसार बताए जाते हैं। हजरत ईसा इब्न मरियम किसके बेटा है? इब्न मरियम के, मरियम के बेटा। इनका कोई बाप है? नहीं है। अल्लाह के हुक्म से जो है ये रूहुल्ला है, अल्लाह की फूकी गई रूह से जो है ये वजूद में आते हैं हजरत ईसा इब्न मरियम। फिर ऐसे हालत में कोई कहता है कि मैं ईसा हूं, तो आप कैसे मानोगे? ईसा अलैहिस्सलाम के कोई बाप नहीं है। और जो शख्स कहता है कि मैं ईसा हूं, मैं मेहदी हूं, उसका बाप क्या? उसका बाप तो होगा ना, वो माँ बाप के जरिए से पैदा हुआ होगा ना। फिर ऐसे हालत में जब ईसा के कोई बाप ही नहीं, तो ये शख्स जो अपने आप को कहता है कि मैं ईसा हूं, इसका तो बाप है, मतलब यह कि वो ईसा नहीं है। रद्द कर दिया, बाजू फेंक दिया, उठा के दूसरा लियो, मेहदी। मेहदी जब आएंगे तो लोग इनके हाथों पर बैत करेंगे, तमाम दुनिया के मुसलमान इनके हाथों पर बैत करेंगे और ये खलीफा होंगे और इनके दौरे खिलाफत में दज्जाल आएगा, होगा ना, यही हदीस है। अगर जो ये शख्स कहता है कि मैं मेहदी हूं, तो क्या उसके उसके बाद अभी तक तो कयामत के बिल्कुल आसार खरीब आके रहना, उनके रोज उनकी जिंदगी में दज्जाल आके रहना? अगर जो वही मेहदी है, वही ईसा है, तो दज्जाल को उन्होंने अपने हाथों से मार के रहना, ये कुछ भी नहीं हुआ। सिर्फ बने बनाए बातों में लोग आ जाते हैं। लेकिन इस्लाम कोई ऐसा डोला नहीं है, कोई हेलोस्पियर नहीं है जिसको कैसे भी फोड़ लिए, कैसे भी खड़ दिए। ये एक अच्छे बड़े मुनज्जम अंदाज में द वेल एस्टैब्लिश्ड स्ट्रक्चर है। इट इज अ वे ऑफ सिंपल लीडिंग ऑफ अ ह्यूमन लाइफ। इतना मुनज्जम दीन है इस्लाम, क्योंकि अल्लाह के नजदीक सबसे प्यारा दीन यही है, इन दीन इंदल्लाह इस्लाम। फिर ऐसे इस्लाम को अल्लाह ताला ऐसे ही डोला बना के छोड़ देगा? हरगिज नहीं। लोग ये बहकावे में आके कहते हैं। कोई शख्स 1975 की तकरीबन बात है, मक्का में ये घुस गया था और अपने आप को कहा था कि मैं मेहदी हूं, मेरे हाथ पे बैत कर लो, उसको पानी छोड़ के जो है उसके मक्का में पानी छोड़ के, उसमें करंट छोड़ के उसको बेचारे को मार दिया गया। मेहदी जब आएंगे तो उम्मत मुस्लिमा बैत करेंगे। अब उसके बाद में जो भी दावा करने वाले हैं, ये कौन है? ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बशारत की गई हदीस का हिस्सा है। क्या है वो हदीस? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सही बुखारी जिल्द नंबर 9 हदीस नंबर 7121, मेरे बाद 30 नबूवत के दावे करने वाले आएंगे, 30 दज्जाल आएंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में दो आए थे, उनके बाद अभी 1400 साल गुजरने के बाद तक बहुत सारे आके हैं। वो लिस्ट तो उलेमाए दीन के पास अपने लिस्ट बनाकर भी है, तकरीबन 28 लोग आ चुके हैं। उनमें से हमारे शरारती हजरत 19वीं सदी के, 20वीं सदी के लोग भी जो है उसके अंदर, शरारती हजरत के अंदर आ चुके हैं। तो हमें यह गौर करना चाहिए, मेहदी के लिए अलैहिस्सलाम के लिए, ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलाम के लिए भरपूर अंदाज से जो है इनकी तफसीलात को हदीसों के अंदर बता दिया गया। मैं आपको यह इलम इसलिए देना चाहता था कि आपके अंदर भी मेहदी किसको कहते हैं, ईसा इब्न मरियम के हालात क्या थे, ये अगर इलम रहेगा तो कल या परसों में कोई आपके घर के पास आके कहेगा कि मैं अल्लाह का नबी हूं, मुझ पे बैत करो, मुझ पे ईमान लाओ, बल्कि कोई कहता उसको कहना कि तुम्हारे बाप कौन है, तुम किस तरह से पैदा हुए, तुम किस तरह से वजूद में आए, अगर जो मेल खाता है तो कोई हरज नहीं, कोई आकर ऐसा पूछेगा, कोई पूछा तो इसको बोल, ताकि तुम ईसा कैसा हो सकते हैं, ईसा के तो कोई बाप नहीं थे, अल्लाह के रूह से जो है अल्लाह ताला जो है अल्लाह के रूह मरियम के रहम में फूक के जो है ईसा इब्ने मरियम पैदा हुए थे, तुम्हारा तो बाप है, दादा है, परदादा है, कुसावा के बाजू रखो। कोई अगर दावा करता है झूठा दावा, मैं नबी हूं, तो उसको कहो कुरान के ताल्लुक से सूरह मरियम सूरह नंबर 19 में अल्लाह ताला नबी करीम हजरत ईसा इब्ने मरियम के पैदाइश के वाकयात को बयान करता है। बाजू रखिए, उतावला होने का नहीं बल्कि लोगों को जो है समझाने के लिए मैं ये बात कहता हूँ। अब आइए, मेहदी अलैहिस्सलाम का आखिरी दौर होगा, जब दज्जाल का फितना आम हो जाएगा, दज्जाल 40 दिन फिरता रहेगा, आखिरकार 40वां दिन पहुंचेगा। सुनन अबी दाऊद हदीस नंबर 4326 4326 में बताया जाता है, 4321 से 4326 में बताया जाता है, दज्जाल जो है 40 दिन दुनिया में फिरेगा, एक साल उसका, एक दिन उसका एक साल के बराबर होगा।
दूसरा दिन एक महीने के बराबर होगा, तीसरा दिन एक हफ्ते के बराबर होगा, बाकी के दिन आम दिनों के होंगे। कुल मिलाएंगे तो एक साल 2.5 months, एक साल ढाई महीने का वक्फा दज्जाल जो है जमीन में जब तक लोगों को इकट्ठा करके आएगा। फिर जो है लोग परेशान होंगे, उस वक्त ईसा इब्ने मरियम उतरेंगे दमिश्क की एक जगह पे, एक मीनार पे, जहां पे जो है अभी ईसाइयों ने वहां पे एक अच्छी मीनार को भी तामीर कर रखी है। आगे चल के मुसलमान कौम जो है उसको जीतेंगे इंशाअल्लाह ताला, और उस मीनार के ऊपर हजरत ईसा इब्ने मरियम आएंगे। तो पहले यहाँ पे इसको रोक के असल ईसा इब्ने मरियम के वाकयात को जानने की कोशिश करें, फिर इंशाल्लाह मैं मेरे टॉपिक को आगे लेके चलूं। ईसा इब्ने मरियम दुनिया से जिंदा ही उठा लिए गए पूर जिस्म के साथ, रूह के साथ नहीं बल्कि रूह और पूर जिस्म पूरे जिस्म के साथ जो है आसमान की तरफ उठा लिए गए। हम में से जो भी कुरान पे यकीन रखता है उसका ईमान है कुरान पे, और कुरान कहते हैं सूरह आल इमरान सूरह नंबर 3 के आयत नंबर 55 में जब हवारियों के साथ हजरत ईसा इब्ने मरियम लोगों को जो है यहूदियों को जाके फरमाने लगे कि तुम मैं तुम्हारी तरफ नबी बनाकर वाइज़ा खाला लिल मलाइक वाइज़ा खाला ईसा इब्ने मरियम या कौमी इन्नी रसूलुल्लाह मुसद्दिकन लिमा बैन यदैया मिनत तौरात वल इंजील व मुसद्दिकन लिमा बैन। अभी यह आयत को कंटिन्यू करते हैं सूरह सफ सूरह नंबर 61 की आयत नंबर 7 में, आयत नंबर 9 में जो है इस बात को आगे बढ़ाते हैं, फरमाते हैं मैं आप लोगों की तरफ भेजा गया रसूल हूं, मैं तौरात को जो है तस्दीक करता हूं, तौरात के अंदर जो भी कमेंडमेंट्स थे उसकी सच्चाई को इख्तियार करता हूं, उसको सच मानता हूं, और मैं आप लोगों को एक आने वाले नबी की बशारत सुनाता हूं, आप मेरी बात मानो, बल्कि बोले तो वो लोग ठुकरा दिए। तो ऐसी हालत में सिर्फ 12 या 17 ये ईसा इब्ने मरियम के स्टूडेंट्स बन गए, उन पे ईमान लाने वाले हो गए, इनको हवारीन कहते हैं। ये हवारीन ईसा इब्ने मरियम के साथ चल रहे थे तो यहूदियों ने चाल चली इनको मार देने की, इनको खतल कर देने की चाल चली। उस बारे में कुरान फरमाती है सूरह अल इमरान सूरह नंबर 3 के आयत नंबर 54 से 55 तक जब आप पढ़ेंगे तो ये वाकयात है, फिर अल्लाह ताला ने मकरू व मकरल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन, उन लोगों ने भी चाल चली और अल्लाह ने भी चाल चली, और अल्लाह बेहतरीन चाल अपने प्लानिंग करने वाला है, बेहतरीन कारसाज करने वाला है। तो अल्लाह ताला ईसा इब्ने मरियम से फरमाता है ऐ ईसा मैं तुझे उठा लेने वाला हूँ, मैं तुझे इन लोगों के हाथों कत्ल करने के लिए नहीं भेजा, मैं तुझे उठा लेने वाला हूँ, मैं तुझे पूरे जिस्म के साथ उठा लेने वाला हूँ, बल्कि अल्लाह ताला फरमाता है। तो ईसा इब्ने मरियम उनके हवारी उनके स्टूडेंट्स को कहते हैं तुम लोगों में से कौन तैयार होगा जिसको अल्लाह ताला मेरी शक्ल दे। तो उनमें से कोई एक सामने आता है, अल्लाह ताला हजरत ईसा इब्ने मरियम की शक्ल को जो है उस शख्स को दे देते हैं और ईसा इब्ने मरियम को आसमान के तरफ उठा लेते हैं। जो शख्स को अल्लाह ने ईसा इब्ने मरियम का चेहरा दिया, यहूदी आके इसको पकड़ ले जाते हैं और सूली पे चढ़ा लेते हैं और ये समझते हैं कि हमने ईसा इब्ने मरियम को मार डाला। इसकी तफसीलात इसकी वजाहत अल्लाह ताला ने कुरान के अंदर सूरह निसा सूरह नंबर 4 की आयत नंबर 157 से 159 तक जब आप पढ़ेंगे, 157 से 159 तक जब आप पढ़ेंगे, अल्लाह सुभान व तआला फरमाता है वमा कतलुहु वमा सलबुहु, उन्होंने ना ईसा को कत्ल किया और ना उन्होंने ईसा को सूली पर चढ़ाया, वलाकिन शुब्बिह लहुम, अल्लाह फरमाता है उनको ऐसा गुमान करा दिया गया, मतलब है कि असल में ईसा इब्ने मरियम को अल्लाह ताला ने आसमान पे उठा लिया। तो आइए ईसा इब्ने मरियम को उठाने की वजह क्या थी, फिर उनको वापस लाने की वजह क्या थी। कुरान के अंदर अल्लाह सुभान व तआला फरमाते हैं सूरह निसा सूरह नंबर 4 की आयत नंबर 159 में 159 में फरमाते हैं अहले किताब में से कोई भी हजरत ईसा इब्ने मरियम के ऊपर ईमान लाने से अलग नहीं रहेगा। मतलब यह कि ईसा इब्ने मरियम के मौत से पहले पहले यहूदियों में से नसरानियों में से आज जितने भी ज्यूस हैं क्रिश्चियंस हैं सब लोग जब ईसा इब्ने मरियम इस दुनिया में वापस आएंगे वो लोग उनके ऊपर ईमान लाएंगे, फिर वो आम मौत मर जाएंगे और अल्लाह ताला के यहाँ पे वो जवाबदारी से बच जाएंगे, और जिन लोगों ने ठुकराया उनका तो हशर के मैदान में बुरा हशर होगा, और जो लोग जब ईसा इब्ने मरियम के हाथों पर बैत करते हैं उनको बख्श दिया जाएगा।
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस में है, जो लोग ईसा इब्ने मरियम का साथ देते हैं अल्लाह ताला उनको जन्नत की बशारत सुनाता है। तो ये ईसा इब्ने मरियम का वाकया था कुरान के अंदर, जो अल्लाह ने एक्सप्लेन किया तफसीलात के साथ। जब आप तफसीर में पढ़ेंगे तो आपको पूरे एग्जाम्पल जो भी मैं आपके सामने बात रखा हूँ वो पूरे तफसीलात जो है आपको मिल जाते हैं। देखिए, ईसा इब्ने मरियम को अल्लाह ताला जिंदा उठा लिया, फिर वापस क्यों भेज रहा? क्योंकि इनके ताल्लुक से लोग गलत फहमी में थे कि ईसा इब्ने मरियम ने अपने आप को खुदा तसव्वुर किया। नाउज़ु बिल्लाह, ईसा इब्ने मरियम ने अपने आप को खुदा कहा और उनके वालिदा को भी खुदा कहा, खुदा खुदा के बेटे के लकब दे के गया था। बल्कि जो लोग समझते हैं उनके दिलों में जो शक व शुबा है उसको दूर करने के लिए और उनका अकीदा जो है क्रॉस के ऊपर ईमान लाने का, जो कि ईसा इब्ने मरियम को सूली पे चढ़ाए बोल के जो लोग गुमान करते हैं, उनके अकीदे को तोड़ने के लिए यानी सलब को तोड़ने के लिए ईसा इब्ने मरियम को जो है वापस दुनिया में भेजा जाएगा, ताकि वो आए सलब को यानी क्रिश्चियनिटी का जो अकीदा है उसको रद्द करें और यहूदियों को, नसरानियों को और तमाम दीगर तमाम इंसानों को जो है इस्लाम की तरफ माइल करें, लोग इस्लाम कबूल करेंगे। ये उनके साथ कराने के लिए अल्लाह सुब्हान व तआला फिर उनको मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में लाएंगे। और दीगर रिवायतों के अंदर भी मिलता है, ईसा इब्ने मरियम ने एक मरतबा दुआ की कि मुझे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा फरमा, तो अल्लाह ताला उनकी दुआ को कबूल करता है और ईसा इब्ने मरियम को मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सल्लम की उम्मत के साथ जो है उनका हिस्सा बनाता है। ये थी बात इनके ताल्लुक से। अब आइए हमारे टॉपिक के ऊपर आएंगे। ईसा इब्ने मरियम जब नुज़ूल होंगे तो उस वक्त लोग फजर की नमाज पढ़ाने के लिए आगे ठहरे हुए होंगे और मेहदी रजी अल्लाह ताला अन्हु जो है फजर की नमाज की इमामत के लिए आगे बढ़ रहे होंगे। ऐसी हालत में उस मीनार पे हजरत ईसा इब्ने मरियम उतरेंगे। उस वक्त मेहदी रजी अल्लाह ताला अन्हु कहेंगे, या नबी अल्लाह, ए अल्लाह के नबी, आप आइए और नमाज को पढ़ाइए। कहा जाएगा, ईसा इब्ने मरियम कहेंगे, ये शरफ तो अल्लाह ताला ने मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को दे रखी है कि वो उनमें से एक दूसरे का इमाम बनेगा, कोई दूसरा इनका इमाम नहीं बनेगा। सुभान अल्लाह, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत की मर्तबा देखिए, मकाम देखिए, कि हमारे उम्मत में से मोमिन मुसलमान जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाया हो वही एक दूसरे का इमाम बनेगा। यही बात ईसा इब्ने मरियम आकर कहेंगे। फिर हजरत मेहदी रजी अल्लाह तआला अन्हु जाके इमामत करेंगे, नमाज खत्म करेंगे। फौरन हजरत ईसा इब्ने मरियम जो है वापस दज्जाल के पास जाएंगे और उसको खत्म करेंगे मस्जिद अक्सा के करीब में लुद्ध के एक जगह होंगी, लुद्ध लुद्दा के जगह पे जाकर जो है हजरत ईसा इब्ने मरियम दज्जाल को खत्म करेंगे। फिर हजरत ईसा इब्ने मरियम और तमाम दीगर मुस्लिमीन जितने भी होंगे सब मिलके जो है हज या उमरा की नियत से इहराम बांधेंगे और जो है हज करेंगे या उमरा करेंगे। हदीसों के अंदर इतनी बात आती है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत का जो हज का फर्जियत थी ईसा इब्ने मरियम ने भी वही किया। मतलब ईसा इब्ने मरियम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत का हिस्सा बने। अब फिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मत पे जो हज फर्ज है वही हज ईसा इब्ने मरियम भी करे। ये हदीस आपको मिलती है सही बुखारी जिल्द नंबर 2 हदीस नंबर 1593 में, 1593 में। मतलब ये कि कहा जाता है कि याजूज और माजूज का फितना खत्म होने के बाद भी हज और उमरा का सिलसिला बाकी रहेगा। तो हजरत ईसा इब्ने मरियम हज करेंगे, उमरा करेंगे। अब देखिए, हजरत ईसा इब्ने मरियम जब 7 साल, इनके बारे में आती है बात, 7 साल ये खलीफा बनकर, मतलब ये कि ये हाकिम बनकर, एक बादशाह बनकर, खलीफा तो इमाम मेहदी होंगे, फिर ये हाकिम, ये बादशाह बनेंगे। तो देखिए, ये बादशाह बनकर हुकूमत करेंगे, हुक्मरानी करेंगे, लोगों से जो इनके मुकाबले में जो खड़े होते हैं उनसे लड़ेंगे भी। फिर आखिरकार मेहदी रजी अल्लाह तआला अन्हु का इंतकाल हो जाता है, ये फितरी मौत आ जाती है इनको और वो इस दुनिया से रुखसत हो जाते हैं। मोमिन मुसलमान हजरत मेहदी का जनाजा नमाज पढ़ते हैं और उनको दफन कर देते हैं। फिर ईसा इब्ने मरियम ही जो है रह जाते हैं और
लोगों के दरमियान में यही हाकिम और खलीफा बन के रहते हैं। और उस वक्त अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मुस्नद अहमद की हदीस को कोट करते हैं, आखिरी वो जमाने में इतना खुशहाली होगा कि कोई जकात लेने वाला नहीं रहेगा और जहरीलू जानवर के जहर को खत्म किया जाएगा। एक मुसलमान दूसरे मुसलमान भाई के दिलों के अंदर जो कीना, जो बुग्ज रहेगा, जो जलसी रहेगा, वो खत्म हो जाएगा और एक बच्चा एक सांप से खेलता नजर आएगा, एक जहरीला सांप से एक छोटा सा बच्चा खेलते नजर आएगा और एक जंगली जानवर उसके साथ चरने वाले दूसरे साधु जानवर के साथ चरता रहेगा लेकिन वो उसी उसको किसी तरह का भी जो है तकलीफ नहीं पहुंचाएगा। इतनी खुशहाली हजरत ईसा इब्न मरियम के जमाने में होने वाली है, ये बशारत अल्लाह के नबी मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनाते हैं। इससे हमें अंदाजा हो सकता है खयामत से पहले जब ईसा इब्न मरियम और मेहदी अलैहिस्सलाम का जमाना पाया जाता तो ऐसे हालत में खुशहाली ही खुशहाली पाई जाती। फिर आखिरकार ईसा इब्न मरियम की फौज को जो है हमला करने के लिए हबशी से जो है एक शख्स आएगा, उसके मुकाबले में हजरत ईसा इब्ने मरियम 70,000 लोगों के साथ जो है उसकी आर्मी भेजते हैं। फिर अल्लाह सुबहाना व ताला ऐसे खुशहाल मौके पर ऐसे खुशहाली से रहने वाले सैनिक जब उसके मतलब उसके दुश्मन के खिलाफ में लड़ने के लिए जाते हैं तो अल्लाह सुबहाना व ताला एक ठंडी हवा को भेजता है जिसके जरिए से जितने भी ईमान वाले होते हैं, जिसके दिल में भी ईमान राई के दाने के बराबर होता है, वो सबके सबके रूह जो है कब्ज हो जाते हैं। फिर आखिरकार सिर्फ पूरे मोमिन, हदीस में आता है कि पूरे मोमिन खत्म हो जाते हैं और ये ठंडी हवा अगरचे कोई शख्स ईमान वाला पहाड़ के सुराख में भी रहा हो तो वो वहां पे भी जो है वो हवा पहुंच जाती है और वो शख्स वहीं पे मर जाता है। इस तरह से वो पूरे मोमिन जो है खत्म हो जाते हैं जो ईसा इब्ने मरियम के अंडर में रहते। फिर ईसा इब्ने मरियम का भी जो है इंतकाल हो जाता है, इनके साथ रहने वाले जो है लोग इनका इनके नमाज जनाजा भी पढ़ाते हैं और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को हजरत ईसा इब्ने मरियम को जो है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर पे ही यानी जहां पे इनकी कब्र मुबारक है तो वहीं पे जो है ईसा इब्ने मरियम को भी लाके दफना देते हैं। ये सिलसिला ईसा इब्ने मरियम का वाकया यहाँ पे खत्म होता है। फिर अल्लाह सुबहाना व ताला दुनिया भर में जो है फिर से शैतान का गलबा दे देता है, मतलब जितने भी अच्छे लोग हो वो पूरे के पूरे खत्म हो जाते हैं। फिर से जो है शिर्क शुरू हो जाता है, शैतान आके लोगों को मुतासिर करता है कि वो शिर्क करें और इतना जुल्म ज्यादती फैल जाता है कि दुनिया में कोई भी एक शख्स अल्लाह अल्लाह कहने वाला बाकी नहीं रहेगा, ऐसा हालत हो जाता है। फिर अल्लाह सुबहाना व ताला के हुक्म से जो है लोग इथियोपिया से एक बादशाह आता है, कहा जाता है कि हबशा से बादशाह आता है और बैतुल्लाह की ईंट से ईंट बजा देता है, मतलब बैतुल्लाह को गिरा देता है। हज और उमरा खत्म हो जाती है, बैतुल्लाह को गिराया जाता है, फिर जो है वहां पे कोई इबादत का वाकया ही नहीं रहता, लोग बुतपरस्ती के अंदर मुबतला रहते हैं। फिर अल्लाह सुबहान तला के हुक्म से सूरज जो है मशरक के बगैर मगरिब से तुलू होता है और यही जो है खयामत की आखिरी निशानी है, आखिरी बड़ी निशानी है और इसके बाद तौबा का दरवाजा बंद हो जाता है, कोई तौबा करने वाला नहीं रहेगा, अगर कोई तौबा करेगा भी तो जो उसकी तौबा कबूल नहीं होती। ये वाकयात लिखी गई है सिलसिला आदि से सही हदीस नंबर 3640 में। और इसी तरह से हजरत ईसा इब्ने मरियम के ताल्लुक से जो बात आती है सही बुखारी जिल्द नंबर 3 हदीस नंबर 2222 में, ईसा इब्ने मरियम आके जो है जिजिया को खत्म कर देते हैं। जिजिया को खत्म करने का क्या मतलब, जब कोई गैर मुसलमान ही ना रहा तो कोई जिजिया ही नहीं रहा। जिजिया उसे कहते हैं जो गैर मुसलमान लोग इस्लामी शरीयत में रहते हैं, वो अपने जिंदगी के तरीके से जिंदगी गुजारते हैं तो उनकी हिफाजत के लिए जो टैक्स वो पे करते हैं इस्लामिक गवर्नमेंट को, उसको कहते हैं जिजिया, जो कि इस्लाम आम होने के बाद पूरे लोग पूरे अदियान पूरे दिन खत्म हो जाएंगे और इस्लाम का गलबा रहेगा, ऐसे हालत में जिजिया की कोई जरूरत नहीं रहेगी, तो ईसा इब्ने मरियम जिजिया को भी खत्म कर देते हैं। तो याद रखिएगा, अब मैं जो भी वाकयात को बोला हूं उसको दोहराने की कोशिश करूंगा। हजरत मेहदी अलैहिस्सलाम का वाकया हमने सुना है और हजरत मेहदी अल्लाह के नबी मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत में से होंगे। हजरत मेहदी दुनिया में 7 साल रहेंगे और 7 साल भी जो है खुशहाली ही खुशहाली रहेंगे। हजरत मेहदी के वालिद का नाम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद के नाम से, हजरत मेहदी का
जो नाम जो है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम से, उसी नाम से होगा। और हजरत मेहदी एक इंसाफ, अदल और इंसाफ करने वाले खलीफा के तहत जो है अपनी जिंदगी 7 साल की गुजारेंगे, फिर इनकी भी मौत आ जाएंगी जो है, इनको भी लोग इस्लाम के तरीके से जो है दफनाएंगे। और ईसा इब्न मरियम जो के मेहदी अलैहिस्सलाम के आखिरी जमाने में आएंगे, वहां से इनकी बादशाहत होगी। हदीसों के अंदर आता है कि इन ये 40 साल तक जो है राज करेंगे, 40 साल तक ईसा इब्न मरियम राज करेंगे, अदल इंसाफ का मामला करेंगे। फिर ईसा इब्न मरियम के ताल्लुक से बात आती है, जब ईसा इब्न मरियम को आसमान की तरफ उठा लिया गया था तो इनकी उम्र थी 33 साल, 33 ईयर्स। फिर जब वो वापस आएंगे दुनिया में तो ये 7 साल जो है यहाँ पे बादशाहत करेंगे। कुल मिला के इनका उम्र 40 साल होगा, और 40 साल के बाद इनको फितरी मौत आएगी। फिर इनको जो है नमाज जनाजा, मुसलमान लोग जहाँ पे वो जितने भी रहेंगे वो लोग नमाज जनाजा इनकी पढ़ाएंगे, और इनको जो है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कब्र के पास ही जो है दफन करेंगे। ये ईसा इब्न मरियम का वाकया है। बाद में जो है अल्लाह सुबहान व तआला जब तक चाहे ये दुनिया चलेगा, आगे लोग आके बैतुल्ला पे हमला करके बैतुल्ला की ईंट बजा देंगे, बैतुल्ला को नस्त नाबूद कर देंगे नौजबिल्ला, और जो है अल्लाह अल्लाह कहने वाला एक भी बाकी नहीं रहेगा। अल्लाह सुबहान व तआला आखिरी में जो है, जब कोई भी अल्लाह को याद करने वाला, अल्लाह की जिक्र करने वाला बाकी नहीं रहेगा, अल्लाह सुबहान व तआला हुक्म करेगा कि सूरज को वो जिस जगह पे गुरूब होता है वहीं से तुलू हो जाए, तो ये आखिरी निशानी होंगी। फिर अल्लाह सुबहान व तआला की तरफ से सूर फूका जाएगा, पूरी दुनिया निस्त नाबूद हो जाएगी, और अल्लाह सुबहान व तआला हश्र को कायम करेगी। यही सिलसिला अहदीसों के अंदर आता है। तो देखिए, क़यामत के बड़े निशानियां हमारे बिल्कुल करीब आ चुके हैं। मेरे भाइयों, मैं आप तमाम लोगों से गुजारिश करूंगा कि तौबा और इस्तग़फ़ार में ज्यादा से ज्यादा वक्त निकाला कीजिए, और जितने भी हमारे आमाल आज गैर इस्लामी थे उसको तर्क कीजिए, और इस्लामिक आमाल के अंदर ज्यादा से ज्यादा मुब्तला होने की कोशिश कीजिएगा, और अल्लाह से हमेशा दुआ कीजिएगा कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला हमें दीन अल इस्लाम के अंदर इस्तकामत रखे, और हमारी नस्ल को भी जो है दीन अल इस्लाम के अंदर इस्तकामत रखे। और अगर चाहे हम दज्जाल को पा लिए तो अल्लाह ताला हमें दज्जाल के फितने से बचाए, और ईसा इब्ने मरियम को हम अगर चाहे पा लिए तो उनकी आर्मी में उनकी फौज का हिस्सा बना ले, उनको सपोर्ट करने वालों में से बना ले, और अल्लाह सुब्हानहु व तआला हम सबको ईमान वाले, कामिल ईमान वाले मोमिन मुसलमानों में से ले ले। अल्लाह सुब्हानहु व तआला हमारी दुनिया और आखिरत को संवार दे। वो आखिरु दावाना ان الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته نفسي بنور من فؤادي حينما رأى